100 साल पुराना पाजोल 99% लुक फेल हो जाता है। ऐ पाजोल देखने जितना आसान है असल में इतना आसान है नहीं। कुछ समझदार लुक सोल्व करने के लिए इस रिंग को ऊपर से खींचेंगे और नीचे से भी निकालने कोशिश करेंगे, लेकिन निकाल नहीं पाएंगे। इसे निकालने से पहले अगर आप हिंदू हो तो वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करें। अगर आप मुस्लिम हो तो भी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो इसे मैं सोल्व करके दिखाता है। रिंग को निकालने के लिए इस बिस्कुट लॉकरी की 20 में से पार करना होगा, फिर रिंग को नीचे खींचना होगा और रोसी का नीचे से रिंग को लोकरी का 20 में से ऊपर लाना होगा, फिर रिंग निकाल जाएगा।